बढ़ती ठंड के कारण बच्चे बीमार पड़ने लगे हैं। जिले में खांसी और वायरल बुखार से कई बच्चे प्रभावित हो रहे हैं। जिला अस्पताल के बच्चा वार्ड के कई बेड भर चुके हैं। डॉक्टर बच्चों को स्वास्थ्य से जुड़ी सलाह दे रहे हैं। जिला अस्पताल में खांसी और बुखार से पीड़ित 6 बच्चे भर्ती हैं। इसके अलावा हर दिन 100 बच्चे से ज़्यादा इलाज करवाने के लिए आ रहे हैं। निजी डॉक्टरों के पास भी मरीज बढ़ रहे हैं। डॉक्टर ठंड में बच्चों की खास देखभाल करने की सलाह दे रहे हैं। ठंड में बच्चों को बीमारियों से बचाना जरूरी है। उन्हें गर्म कपड़े पहनाएं और ठंडे खाने पीने से दूर रखें। अगर कोई समस्या हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें।